विकोरिल सिरप। विकोरिल सिरप आमतौर पर बच्चों के लिए प्रयोग किया जाता है, जो खांसी जुकाम बुखार के लिए सबसे अच्छा सिरप है। इस सिरप का प्रयोग आप 1 साल से 5 साल 10 साल के बच्चों में भी यह सिरप का प्रयोग आप कर सकते हैं। इसमें कंपोजिशन पैरासीटामोल 125 mg और फ्लाइनेफ्रिन 5 mg और क्लोराफेनामाइन 1 mg है, जो 5 ml के कंटेन में है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे 83 रुपये 55 पैसे में मिल जाएगा। यह सिरप आमतौर पर चलने वाली किसी भी बच्चों में प्रयोग कर सकते हैं।